हे दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे फार्मिंग विद फन पे। और हमारा हसन गोट फार्म है ये। साथ में हम गोट फार्मिंग भी करते हैं और मैंगो फार्मिंग भी करते हैं और सारी फार्मिंग जितनी भी है अलग अलग टाइप की सब करते हैं। लेकिन आज हमको बताने वाले हैं आप सबको कि ये जो किड्स हैं ये सारे पतीरा में हैं, हाईपेट में हैं और मिक्स किड है, फीमेल है, मेल है। जो भी आपको चाहिए आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा कांटेक्ट नंबर है 8866777606। कांटेक्ट कीजिए अच्छी क्वालिटी के लिए, सुपर क्वालिटी के लिए। जो भी किड्स हैं आपको 5 मंथ्स के, 2 मंथ्स के, 3 मंथ्स के मिल जाएंगे। आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। सो प्लीज़ सब्सक्राइब।